खाने के बाद। तब तक हम लोग एंजॉय कर रहे हैं चाय। हम लोग छत पे आए हुए हैं बॉनफायर करने के लिए। आज व्लॉग का स्वागत करेगा कोको सर। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विच इज हम तो ऐसे हैं भैया। तो आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। अब चलिए मैं मिलाती हूँ आपको अपनी मम्मी से, जो कि सुबह सुबह मेरे लिए बहुत टेस्टी टेस्टी सा नाश्ता बनाएगी। आलू पराठा बनाएंगे, बता है ना। आलू पराठा के साथ, आलू पराठा के साथ जो खाओ, दही खाओ, चटनी अभी लड़की आप आलू पराठा बना रही हो तभी आपको रिकॉर्ड। ऐसा कोई बात नहीं है। नहीं तो नहीं रिकॉर्ड करती है। पता है मम्मी सब बोलता है कि तुम और खुशी एकदम मम्मी के जैसे दिखती हो। और मम्मी सच आप बताओ कौन दिखता है आपकी तरह? हम खुशी मेरे तरह। ये यार पोपट कर देती है। पापा की तरह मेरा नाक है। हाँ। जो भी हो, सीधी बात, नो बकवास। मम्मी मेरी बहुत सुंदर है। कुछ बोलना चाहती हो? हम बोलना चाहते हैं जो हम डेली बनाते हैं, पर तुम कह रही हो नहीं बनाती हो। अब नहीं बनाएंगे, कभी नहीं बनाएंगे। नहीं, आप डेली बनाती हो। डेली ऐसे अच्छा अच्छा नाश्ता बनाते रहा करो। नहीं, बाकी सबको बोलो कि बेटी के चैनल को बढ़ाओ। हाँ, आगे बढ़ाओ, बोलो। आगे बढ़ाइए। देखिए, आगे बढ़ाइए, सब्सक्राइब कीजिए, हाँ। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए। I love you, mommy. वेरी गुड, थैंक यू मम्मी। तो आप लोग सुन रहे हैं, तो एकदम मम्मी की बात को फॉलो कीजिए। मेरे बात को तो फॉलो करते नहीं है, नहीं, सभी किसी भी वीडियो को लाइक करते नहीं है। तुम डालो, अच्छा अच्छा बना के डालो, सभी करेंगे। एक तो मैं बहुत, सब कुछ खिलाया जाएगा, चिकन बिरयानी। तो पापा कुछ बोल रहे थे, जानते हैं पापा से। रेडी रहिए चिकन बिरयानी खाने के लिए। तो आज के मेन्यू में है चिकन बिरयानी। जो लाइक सब्सक्राइब सब करेगा उसको पापा चिकन बिरयानी खिलाएंगे। ऐसे मत बोलो। तो जिसको भी चिकन बिरयानी खाना है पापा से कांटेक्ट कीजिए। पापा का यूजर आईडी मैं दे दूंगी इंस्टाग्राम का। सब डिमांड कीजिए पापा से चिकन बिरयानी। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको मिलाती हूँ, सबसे पहले तो नहीं बट मैं आपको मिलाती हूँ मेरे नाना जी से। ये मेरे सबसे प्यारे नाना जी। अब देखो, मेरे तोतलापन से हम सबको बोल दिए हैं मैनेज कर लेने। तो ये मेरे नाना जी और मैं इनकी तरह दिखती हूँ। देखिए, मार लिए ना बाजी हम। करते करते मुझे एक नजारा मिला देखने को। ये यो हेलो गाइस, अभी मैं कर रही थी अपना काम, खाने के लिए उठी और मेरे को पता नहीं आज अच्छा सा फील नहीं हो रहा है। मतलब बहुत ज़्यादा लेज़ी फील हो रहा है, काम करने का भी मन नहीं कर रहा है, क्योंकि पिछले 3-4 दिन से वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा है और काम सही से हो नहीं पा रहा है। तो मेरे को अभी अचानक से पता नहीं मन नहीं कर रहा था कि खाने के बाद तुरंत बैठ के काम करें। तो हम आ गए टेरेस पे, आपको दिखाते हैं मेरे टेरेस से व्यू कैसा आता है। तो मेरा टेरेस आप पहले भी देख चुके हैं। व्यूज ऐसा है। ये हमारे फ्लैट के पीछे का व्यू है। एंड अगर आगे तरफ से आपको दिखाएं तो आपको दिखेगा मेरे स्कूल के पीछे वाला पहाड़, वो भी आप देख चुके हैं। ये है, इसको बोलते हैं धांगी पहाड़ आई गेस। पता है, अभी सिर्फ हमारा ही नहीं, मतलब मेरे फ्रेंड सर्कल में भी जितने भी मेरी फ्रेंड्स हैं मोस्टली सबके घर में सबका तबीयत ख़राब है। ऐसा पता नहीं क्या चल रहा है, सबका तबीयत ख़राब चल रहा है। कुछ करने के लिए बचा नहीं है। ये कोरोना जाता क्यों नहीं है? गर्दा उड़ जाएगा। बैठ गया है। ओह नो, ओह नो, अनुभव गिर गया। नेक्स्ट व्लॉग का टॉपिक अनुभव गया लुढ़क।
यहाँ पे मैदान में उतर चुकी है मेरी सिस्टर। और मेरी बहन के आते साथ हवा बंद तो हो गया है, बस ये लोग कोऑर्डिनेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों बंद करूं मैं? देखो, देखते किसका पहले गिरता है। ओवर पावर। ये अनुभव हार गया, चलो हमको तो अनुभव दी हो गई है अपने। तो आज दोनों बहन हैं पूरे फॉर्म में। कैमरा कैप्चर कर क्योंकि इसके ऊपर से कंटेंट मिल गया है, इसलिए। अनुभव का मैम डालिएगा, गजब बेइज्जती है। आप बताइए, आप इतना हंस क्यों रही है? क्योंकि गिर गया। No God! No God, please no! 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 देखो अनुभव, देख लो, देख रहा हूँ। देख लो, देख लो, खुश है ये, खुश। ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, छोड़ेंगे दम मगर। हेलो पीपल, सो अभी रात के बज रहे हैं 8 और हम लोग छत पे आए हुए हैं बॉन फायर करने के लिए। तो यहाँ पे आग जलाएंगे हम लोग और आपको दिखाती हूँ कौन कौन है यहाँ पे। लोग करने वाले हैं पारी। यहाँ पे मेरा भैया बैठा हुआ है, अनामिका मिश्रा बैठी हुई हैं, अनुभव दास, हाँ। अनुभव दास बैठे हुए हैं। पूरा नाम देना जरूरी है। हाँ, सबका पूरा नाम लेंगे। इसका क्या पूरा नाम है? अमित पांडे बैठा हुआ है, खड़ा है। चल रहा है। कोको मिश्रा कोको मिश्रा वेट कर रहा है कि कब खाना शुरू करेगा सब। आग नहीं जला अभी तक। ऑर्डर नहीं कर रहा ना? ऑर्डर करो ना कुछ। अभी क्या क्या आया है? मोमो और समोसा। ठीक है। पता है, एक बात बताए, मगर अभी कुछ मिलेगा। मिलेगा। और यहाँ पे अमित आग जलाने का जुगाड़ कर रहा है। जलाओ अमित, देखा जाए। अरे पहले माचिस माचिस नहीं लिया, मैं क्या करूँ? यहाँ पे ये जल गया फाइनली। नहीं लेगा यार। ले लेगा। उसके पास फोन में रहेगा ना। अभी इतना गर्म नहीं है। आ रहा है 50 मिनट। और ये जल चुका है यहाँ आग अभी, और ये जल रही है आग में। क्या बोलते हैं दी इसको? बॉनफायर। और ये यहाँ खड़े हैं अमित भैया। भैया बैठा हुआ है, इसको नहीं दिखा सकते इसलिए इसके बिहाफ पे इसका फोन दिखा रहा है। ये बैठे हुए रोहित भैया।
डाल दो अच्छे से। अभी और ऑर्डर आना बाकी है, रोहित तब तक अच्छा, तो ये जला दो थोड़ा। एंजॉय। दोनों हम फोन की ध्यान तो नहीं चल करते रहे हैं और कभी। कोको डर के उधर बैठा हुआ है। कोको पहली बात वो अंधा है कि नहीं है, कितना बड़ा है तुम? वो बहुत नहीं बड़ा। भाई वो अंधा है कि नहीं है? है हमको तो शक हो रहा है, हो सकता मतलब है। तुमको क्या लगता है कि हम अट्रैक्ट नहीं है? यू आर राइट। लाइट जल रहा है। हेलो गाइस, हम लोग निकले हुए हैं अभी ग्लासेस लेने के लिए। कल हमने मेरा, खुशी का, मम्मा का आई चेकअप करवाया था, तो वहाँ पे मेरा और खुशी का जो लेंस है उसका पावर बढ़ गया है। तो आज हम लोग जा रहे हैं ग्लासेस लेने के लिए, लेंस कार्ड। और अभी यहाँ का वेदर बहुत अच्छा हुआ है, बारिश हो रही है हल्की हल्की सी। आपको दिखाती हूँ वेदर कैसा है। तो आप देख सकते हो वेदर कितना अच्छा हो रहा है, हल्की हल्की सी बारिश हो रही है। ठंड इतनी नहीं है, ठंड नॉर्मल ही है। भैया पहुंच गए अभी लेंस कार्ड, और ये फ्रेम में देखे और दीदी देख रही है ये फ्रेम, और अभी हम लोग फ्रेम से यहाँ देख रहे हैं। तो मिलता है आपसे चूज करने के बाद। दीदी ये ट्राई कीजिए, अच्छा नहीं लग रहा। फिर ये थोड़ा ठीक लग रहा है। गाइस अभी मैं आई हुई थी लेंस कार्ड, एंड बारिश इतनी ज़्यादा तेज़ हो गई है, एंड बारिश तेज़ होने के कारण ठंड भी बढ़ रहा है। मैं बस ऐसे ही आ गई हूँ, अब मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा है और अच्छा भी लग रहा है वैसे। इस वेदर में बाहर घूमने में मज़ा आ रहा है मुझे। और आगे देखते हैं खुशी क्या सिलेक्ट की है, आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग ने अपना ग्लासेस सेलेक्ट कर लिया है, वो आपको दिखेगा आने के बाद। तब तक हम लोग एंजॉय कर रहे हैं चाय। सो ये गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं घर, और आके दीदी काम करने के लिए बैठ चुकी है एज यूजुअल। और हम लोग अपना अपना ग्लासेस सिलेक्ट कर लिए हैं, बट जो ग्लास मेरे को पसंद आया था वो हम नहीं ले पाए, क्योंकि मेरा आई का जो पावर है वो थोड़ा ज़्यादा है, जो कि हम जो ग्लासेस पसंद कर रहे थे उस फ्रेम में नहीं बैठ पाएगा। तो इसलिए शॉप वाले भैया बोले कि आपको ये ग्लासेस फिट नहीं होगा, तो आपको कोई ऑर्डिनरी ग्लास लेना पड़ेगा, मतलब उतना भी कुछ स्टाइलिश नहीं। तो जो ग्लास मेरे को पसंद आया था वो ग्लास हम दीदी के लिए ऑर्डर करवा दिए, और हम भी एक नॉर्मल सा कैट आई ग्लासेस लिए। उतना कुछ खास भी नहीं है और उतना गंदा भी नहीं है, बट मीडियम है। सो जब आएगा तो आप लोग को दिखाएंगे। उससे पहले भी हम जो वीडियोस डाले उसमें आपको दिख ही गया होगा, बहुत सारा फ्रेम्स था जो हम ट्राई किए थे। सो आप भी बताइएगा कि आपको कौन सा फ्रेम सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा था मेरे ऊपर, ठीक है? तो तब तक के लिए आज का व्लॉग हम इधर ही एंड करते हैं। सो अगर आज का व्लॉग पसंद आया हो तो दिल ठोक के एक लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और सब्सक्राइब तो ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा अगर आप लोग नए हो तो। और हाँ, घंटी बजाना मत भूलना, ताकि सारा जितना भी नोटिफिकेशंस आप लोग के पास पहुँचते रहे। तो बाय बाय क्यूटीज, गुड नाइट।